हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका आपके ही चैनल में जिसका नाम है मनिंदर बाजवा। फ्रेंड्स, लास्ट टाइम मैंने आपको बताया था रोज़ बज़ वी मीडिया अकाउंट के बारे में, जिसमें आप कैसे लॉगिन कर सकते हैं और कैसे आप 3 से 4 हज़ार रुपये हर मंथ कमा सकते हैं। फ्रेंड्स, इस बार मैं आपके लिए मैंने उससे पहले आपको बताया था मैं न्यूज़ डॉक के रिगार्डिंग आपको बताऊँगा जब मेरी फ़र्स्ट पेमेंट आएगी। तो फ्रेंड्स, खुशी की बात यह है मेरी फ़र्स्ट पेमेंट आ चुकी है। और फ्रेंड्स, मैं आपको पहले आपका न्यूज़ डॉक का अपना अकाउंट का पोर्टल दिखा देता हूँ। तो फ्रेंड्स, इसमें मैंने आपको उस टाइम दिखाया था कि मेरी जो इनकम थी विड्रॉल के लिए डली हुई थी। ये मेरी अभी करंट इनकम दिखा रहा है। ये मेरी इनकम थी विड्रॉ के लिए डली हुई थी फ्रेंड्स 3193 की, जो उन्होंने दिसंबर में आनी थी फ्रेंड्स, एंड में, पर आई नहीं क्योंकि उन्होंने डिले कर दी थी पेमेंट। तो अब ये परसों मेरी पेमेंट आ गई है। मैं किसी कारणवश वीडियो बना नहीं पाया, इसलिए मैं आपको आज वीडियो बना के बता रहा हूँ कि मेरी पेमेंट 319362 की अमाउंट की आ गई है। मैं आपको पेटीएम में भी दिखा देता हूँ, ये पैसे आ गए हैं। अब किसी को इस बात का यकीन ना होता हो मेरी बात का, तो ये आप देख सकते हैं। तो ये पेटीएम मैंने ओपन कर लिया फ्रेंड्स। तो ये देखिए, मैं बैक करके दिखाता हूँ, आप ये ना कहें अभी पहले से ओपन कर रखा है। ये फ्रेंड्स मेरा अकाउंट है, मनिंदर बाजवा के नाम से मेरा अकाउंट है। मनिंदर बाजवा यही है, प्रोफाइल में भी देख लीजिए आप। तो मैं आपको पासबुक दिखा देता हूँ पेटीएम की फ्रेंड्स। अभी ये मेरा टोटल बैलेंस मेरे पास वैलेट में पड़ा है, आप ये देख लीजिए। ये मुझे रिसीव हुई है पेमेंट कैश डॉक की 7 जनवरी को, यानी कि संडे को। आज 9 जनवरी है, संडे को मुझे ये पेमेंट आ गई है 3193 की, जो मेरे अकाउंट में। और इसको मैंने इसमें से कुछ पेमेंट को अपने बैंक में ट्रांसफ़र भी कर लिया है। तो ये देखिए, ट्रांसफ़र कर लिया मैंने अपने बैंक अकाउंट में, और इसके मुझे कोई चार्जेस भी नहीं लगे। सबसे अच्छी बात यह है, अभी आप जैसे आपकी वो पेमेंट अगर बैंक अकाउंट में नहीं आती, पेटीएम में आती है, तो आप इसको अपने बैंक अकाउंट में ट्रांसफ़र भी कर सकते हैं और कोई भी पैसे आपको नहीं देने पड़ते। तो फ्रेंड्स, ऐसे ही मैं आपको अगली वीडियो रोज़ बज़ वी मीडिया अकाउंट के बारे में बताऊंगा, कैसे उसमें मैंने पहले ही हफ्ते में पार्टिसिपेट करके प्राइज़ जीत लिया है। अभी वो प्राइज़ मुझे ट्रांसफ़र नहीं हुआ, पर जब भी ट्रांसफ़र होता है तो उसके रिगार्डिंग मैं आपको वीडियो बताऊंगा और आपको बताऊंगा भी आप भी कैसे उस पर प्राइज़ जीत सकते हैं बिना कोई ज़्यादा मेहनत किए हुए। तो फ्रेंड्स, आपको अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो इसको लाइक कीजिए, शेयर करिए और कम से कम सब्सक्राइब तो कीजिए, ताकि मैं आपके लिए अच्छी से अच्छी वीडियोज़ बना सकूँ। फ्रेंड्स, थैंक्स फॉर वॉचिंग।